दोस्तों स्वागत है आप सबका मैं टॉक के और एक नए एपिसोड में और लाइव आपके लिए मेडिकल दुनिया की बहुत सारी खबरें। तो इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक जरूर देखिएगा। दोस्तों यहाँ पे सबसे पहला अपडेट आ रहा है मिक्सन कंपनी के बारे में। मिक्सन आने वाले दिनों में गाजियाबाद में 55 करोड़ रुपीस इन्वेस्ट करके एक हॉस्पिटल ओपन करने वाली, एक बहुत अच्छा अपडेट आ रहा है गाजियाबाद के बारे में। दूसरा अपडेट आ रहा है यहाँ पे किलर कफ सिरप के बारे में, जिसके बारे में मैंने आपको सैटरडे में बताया था कि कफ सिरप जो कि चिल्ड्रन के लिए दिया जाता था, उसके बारे में अपडेट आ रहा है कि जम्मू कश्मीर में लगभग 9 बच्चों की डेथ हो चुकी है। और इस वजह से यहाँ पे इस किलर जो कफ सिरप है, इसके बारे में एक ऐसी खतरनाक चीज बाहर आई है कि 2014 से जब से इस कप सिरप का मैन्युफैक्चरिंग स्टार्ट हुआ था, तब से इस कप सिरप के कंप्लेंट्स लोगों की आ रहे थे, लेकिन तभी से भी यहाँ पे इस कप सिरप के ऊपर कोई एक्शन नहीं ली गया और एक बहुत सीरियस अपडेट आ रहा है। कहीं ना कहीं एक फेलियर भी हम बोल सकते हैं हेल्थ केयर सिस्टम का ये। यहाँ पे दोस्तों तीसरा अपडेट है एआरटी बिल के बारे में। कैबिनेट ने एआरटी बिल पास जो किया है, इसकी वजह से थोड़ा सा स्टैंडर्डाइजेशन आ जाएगा आईवीएफ और आईयूआई जैसे प्रोटोकॉल्स में, और ऐसा वेलकम किया है डॉक्टर्स लोगों ने। आईवीएफ जो कि बहुत अच्छी टेक्निक होती है, जिन लोगों के बीच में फर्टिलिटी नहीं होती, ऐसी कपल्स के लिए ये जो आईवीएफ होता है बहुत अच्छी स्कीम होती है। यहाँ पे दोस्तों चौथा जो अपडेट है, ये अपडेट सोनिक वेव टेक के बारे में अपडेट आ रहा है। इसकी मदद से आने वाले दिनों में जो पहले किडनी स्टोन के लिए ट्रीट की जाती है जो स्कीम थी, या फिर ये जो टेक्नोलॉजी थी, ये किडनी स्टोन को ट्रीट करने के लिए यूज की जाती थी, लेकिन आने वाले दिनों में जो प्लाक होता है आर्टरीज में, इसको ब्रेक करने के लिए भी यूज की जा सकती है। यहाँ पर दोस्तों सबसे लास्ट अपडेट आ रहा है ब्रेस्ट कैंसर के बारे में। एक रिपोर्ट ने ऐसा बोला है कि 2019 में ब्रेस्ट कैंसर में लगभग 63% से ज्यादा वुमेन्स की यहाँ पे डेथ हो चुकी है। एक बहुत सीरियस अपडेट आ रहा है ब्रेस्ट कैंसर के बारे में। ये थे मेडिकल दुनिया के अपडेट। अगर आपको वीडियो थोड़ा सा भी पसंद आ गया और अगर आपको लग रहा है चैनल में अच्छा कंटेंट है, तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना, इस वीडियो को लाइक कर देना, इस वीडियो में कोई अच्छी सी कमेंट कर देना। धन्यवाद दोस्तों ये वीडियो देखने के लिए। धन्यवाद।